पेश है इंको एयर कंप्रेसर, एक शक्तिशाली और भरोसेमंद उपकरण जो आपके काम को आसान बनाता है। 1200 वॉट पावर और 50 लीटर टैंक के साथ ये कंप्रेसर 50 गुना अधिक दबाव पर काम करता है, जिससे आपको अधिक प्रभावी परिणाम मिलते हैं। इसको इस्तेमाल करना बेहद सरल है। ये 75 डेसिबल की कम आवाज में चलता है और इसमें कोई ऑयल मेंटेनेंस की जरूरत नहीं होती। इसका हल्का डिजाइन इसे कहीं भी ले जाने में आसान बनाता है। चाहे आप ऑटोमोबाइल या वर्कशॉप में काम कर रहे हों, इंगको एयर कंप्रेसर आपके लिए आदर्श विकल्प है। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और हमारे पेज को फॉलो करना न भूलें। धन्यवाद।